रहने दे। ओके ओके ओके, अमाना तू है सिक, जहाँ से होना चाहिए वहीं से है तू थिक। न नजरों में आ न मुझको तू दिख, मैं तोड़ूंगा दिल तेरा ले कहीं तो लिख। रात के बजे 11 मैं समझा नहीं इशारा, रोमांटिक शब्दों में उसने बोल ही डाला। कहती घर पे चलो कुछ घंटे रह लूंगी, घर पे लूडो